मर जाएंगे। ओह मजा आ रहा है। वैसे नीचे देखो नीचे। ऐसे भी हम लोग आ गए और ये झंडा हिला रहे हैं, झंडा फ्लैग के इनको ले जाए। दूसरी फैमिली बैठ गई, वो भी सिंधी थी। और ये व्यू चेक करें आप लोग, मतलब इसमें बैठने का तो मज़ा नहीं आया लेकिन व्यू बहुत अच्छा है। ठीक है, अभी यहाँ पे हम लोग कुछ वीडियोस क्लिक करते हैं, पिक्स वगैरह। ये मैं हूँ, ये पहाड़ है ये। चलो आओ कुछ वीडियोस बनाते फिर मिलते हैं। सो गाइस, अभी हमने इतने प्यारे व्यू में इतनी प्यारी वीडियोस बनाई हैं। श्री पार में तो हमारी इतनी वीडियो अच्छी नहीं आई थी ना। अभी हमने व्लॉग भी बहुत अच्छा बना लिया है, टिकटॉक भी, पिक्स भी बहुत अच्छी बनाई हैं। अब मज़ा आ रहा है, हमें बहुत मज़ा आ रहा है। श्री पार में धूप नहीं थी और यहाँ बर्फ नहीं है। हमारा तो दिल था स्नो के साथ खेलेंगे। हाँ, हमने सोचा था यहाँ पर स्नोफॉल बर्फ होगी, ही मज़ा नहीं आएगा। है। ये थोड़ा डिसअपॉइंटिंग हो गया कि स्नो नहीं है, क्योंकि तो स्नो ही देखने आए थे हम तो। हाँ, बस क्या करेंगे गाइस, शायद दोपहर का टाइम है इसलिए शाम को होगी शायद। स्नो होती तो होती ना, है ही नहीं। तो हमारी किस्मत में नहीं था, वरना हम इतना एंजॉय करते, इतना मज़ा करते। बहुत ख्वाहिश थी हमारी कि भाई हम लोग भी स्नोफॉल में जाएं, ऐसे एक दूसरे को बॉल बना के मारें, बहुत मज़ा आता। बट खैर चलो, अभी देखते हैं, जब ये आता है तो फिर हम लोग निकलते हैं। बाबू सर टाप। अभी हम लोग बाबू सरटाप पे हैं। सरटाप पता नहीं क्या। खैर अच्छा है, इतनी ठंडी हवा चल रही है और ब्रेन फ्रीज हो रहा है। इतनी भी ठंडी नहीं है, है लेकिन सर को वो कर रही है ना। बस सांस लेना मुश्किल हो रहा है क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन कम है। हाँ, हमारी गड्डी आ रही है, चलो गाइस। नहीं रही पर उसका साया दिख रहा है। साया, मुझे साया भी नहीं दिख वो नीचे नीचे देखो पत्थरों से। रहा। हाँ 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 हाँ, आ रही है वो, देखो गाइस, वो वाला। अभी इस पे जो है हम लोग ऊपर जाएंगे, किस पे ऊपर जाएंगे? से। हम जाएंगे, ये लोग जाएंगे। पता नहीं, ये लोग भी बैठे हुए फ्री। आप लोग जाएंगे, हम जाएंगे। अच्छा, इनसे अभी हमने पूछा कि आप लोग जाएंगे, हम जाए। हाँ, हम जाए। आप लोगों को क्या लग रहा था, हम कपल हैं? फिर हमें तो आप वो लग रहे थे। वो क्या सही सही बताओ, वो क्या? छोटे बच्चे लग रहे थे। थैंक यू। चलो चलेंगे गाइस। अल्लाह, इतना डेंजरस है। चलो भाई, अब डर नहीं लग रहा, ऊपर से देख रहे थे इतना डर लग रहा था। अब कुछ वीडियोस यहीं पे क्लिक कर लेते हैं ना। वीडियोस कैसे क्लिक करेंगे इतने जल्दी? गाइस, अभी यहाँ से हम लोगों ने क्रॉस करना है, क्रॉसिंग हो रही है भाई, ये बहुत मुश्किल है। बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है। हाँ, सिर्फ आपके लिए बहुत इजी है क्योंकि आप रोज आते हैं। तो हाँ, आप लोग रोज आते हैं, हम फर्स्ट टाइम आए क्या यार। गिरने लगी थी मैं। गाड़ी से फोटो कट। नहीं यार, कितना प्यारा व्यू है, मजा आ रहा है। वाह, कितना प्यारा लग रहा है ना ब्रदर। अभी तक हम भी पानी में डाल के बैठेंगे, एंजॉय करेंगे, एंजॉय। अभी हम लोग शूज उतार रहे हैं पानी में डालने के लिए, पाँव। यहाँ पे फोटोग्राफी हो रही है भैया। बोल कैसे रही मैं? मजा आ रहा है। बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा। अच्छा, चलो चलो, अब मेरी बारी है। नहीं, देखिए हमारे पाँव पानी में है, पानी बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा पानी है। मैं कुछ वीडियोस बना लूँ यार। गाइस, अभी हमारे पूरा जो है वो फैमिली और जो भी थे सब इंजॉय कर रहे हैं, बहुत मजे का व्यू है, बहुत मज़ा आ रहा है, ठंडा ठंडा पानी में पाँव ऊपर कर दिए मैंने। सो गाइस, अभी हम लोग जो है बस वापस आ गए हैं, वो रहा हमारा कोस्टर, और अभी उसमें जाके बैठेंगे। और यहाँ से तो बहुत वो है, मतलब खतरनाक है।
पिक्चर स्पॉट जहाँ पर गाइस ये पिक्चर स्पॉट लोग जहाँ पर खड़े होकर पिक्चर्स लेते हैं और यहाँ उनके पर भी यहाँ एक पे चार्जेस पे करने पड़ते हैं। हाँ और ये देखें, चलो अभी हम भी चार्जेस पे करेंगे और फिर यार नहीं करो, मेरे बाल खराब हो जाएंगे। माँ मामा मान फाइनली बर्फ मिल गई गाइस। फाइनली मिल गई। मिल गई। कैसे खा भी सकते हैं? खा भी सकते हैं, खाएंगे आप लोग खाएंगे। हेडे खाएंगे ना, कैसे खाएंगे? इन्हें वीडियो तो डाल दिबा मट पकड़ मा किरा दिबो आज लाए पकड़े हम अरे थदी पर फुट रही है ना। गाइस ये देखिए अभी हम लोग ने यहाँ पे टिकटॉक बनाई, बहुत मजे की बन रही है, एंजॉय कर रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है। रश देखो कितना लग गया, पहले नहीं था कोई। चलो भाई चलते हैं, बस चलते हैं। गाइस अभी हम लुलु सर पे आए हैं, ठीक है, और ये इसकी झील पता नहीं क्या। अब नीचे जाने के लिए हमें इतना लंबा रास्ता जो है और जाना पड़ेगा, दिल ही नहीं कर रहा जाने को। लुलु सर हाँ लुलु सर लेक ये देखो, नीचे जाना चाहते हैं आप? जो यहाँ ना जाए आ सकता है पर डूब मरना चाहिए। और जो वायरल होना चाहता है वो भी आ जाए। अच्छा जी, ये बात है क्या? गाइस हम वायरल होना चाहते हैं। बहुत सुस्त है, वो नीचे नहीं जा रहे क्योंकि उनको हाइकिंग पसंद नहीं है कि अरे नीचे ऊपर कैसे आएंगे। सो गाइस अभी हम लोग रेडी हो चुके हैं, जा रहे हैं डिनर के लिए, और आज डिनर देख लें क्या होता है। डिनर में सब रेडी है, बस निकलते हैं। गाइस अभी हम लोग डिनर के लिए जा रहे हैं, लेकिन पैदल जा रहे हैं, और इस साइड पे वो लोग सॉन्ग लगा के बैठे हुए हैं, इतना एंजॉय कर रहे हैं, मज़े। अभी हम लोग जा रहे हैं, अंधेरा है। गाइस अभी सारे लोग वेट कर रहे थे हमारा, हम लोग लास्ट में आए हैं बिल्कुल ही, और ये भी वापस आ गए हैं जो गिटार बजा रहे थे फर्स्ट डे में। ये लोग चले गए थे बीच में से। हाफ टीम उधर खड़ी हुई है, हाफ इधर है, हाफ इधर है, हाफ हाफ हो गए हैं। ये लोग अभी बैठ रहे हैं। गाइस अभी हम लोग ने टिक्का और दाल और नान खाई, सब्जी भी है। तो बस डिनर हो चुका है मेरा। नहीं जरूरत नहीं है इस चीज़ की, एंजॉय करें, फूड एंजॉय करें। तो गाइस ये है मॉडल, ठीक है, और हमने अभी इनको कहा कि अपना जो है ना इंस्टा दिखाएं। ये हमारी मॉडल है और हमने इन्हें हायर किया है, हम अपना ब्रांड शूट करवा रहे हैं और नारायण में, जो हमारा न्यूली ब्रांड जो लॉन्च होने वाला है ना, हाँ तो हमारी फर्स्ट मॉडल होंगी ये क्लैपिंग दिखाएं भी। वाओ क्या बात है छोरी, वेरी नाइस। पाकिस्तान में तो किस सिटी में? लाहौर में वैसे भी काम बहुत है। 150 दफा कराची बुलाया लेकिन मुझे हौसला नहीं पड़ता। मुझे पता है, इसको सब पता है। मैं मैनेजर हूँ। अच्छा हाँ, ये शूट कहाँ है? जैसे इनको पता चला कुछ सो गया, इन्होंने बस फुल कर देनी। गाइस अभी हमें सॉन्ग की बात हो रही है। क्या हो रहा है भाई चौथ? गाइस हमारे यहाँ पर बॉन फायर चल रहा है, ठंड है पर आग नहीं है। इनने के थोड़ी घनी थी लगी रेडनेस यहाँ पर बॉन है और फायर नहीं है। अमड़ी लाल भी नहीं है वहाँ। अच्छा लकड़ा घनी पाड़ फायर कर। देखो बॉन्स पड़ी हुई है ना। पहले आप ये बताओ कौन सी परी हो? तो भयंकर परी तो नहीं है। भयंकर। ओके बताओ कौन सी परी हो? What is this?
जिसने मैं खुद तबाह होकर रह गई। मैं जिंदगी मेरे साथ इंसाफ नहीं कर रही, मैं जिंदगी से बाजार हूँ। दाल माछ बिल्कुल साबुन जैसी लगती है, इनके चने कंकरों वाले, उसके अलावा इनकी सब्जी, हाँ सब्जा, उसके अलावा इनकी रोटियाँ, बस रोटियाँ ठीक है, बाकी इनके पानी में ज़रात नजर आते रहते हैं। अभी प्यार है। चलो सावधान रहे सतर्क। मतलब यहाँ पे फूड किसी को भी अच्छा नहीं मिला, ना नारायण में कहीं पे भी हम लोग को फूड अच्छा नहीं मिला। अभी यहाँ पे भी जो है बस गुजारा ही है। क्या खाने? मैं रोज घर में खाती हूँ। हेलो असां त वठो त आमी जगह ते अचो चप्पल कबाब चाहे तो सुठो आहे दो ये मेरा है। चपली कबाब ठाण दे इंदो पठाणन खे लेकर वो हलो ना चलो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं चपली कबाब खाने और ये लोग नहीं आ रहे। ठीक है, ये लोग हमारे साथ चल रहे हैं। ये तो मेरी फैमिली है, ये तो रेडी है। चलो कैसे चलना है? ये इतनी शॉर्ट जगह है, बंदा कैसे यहाँ से आपका मेरे दाना थोड़े कितना गाइस अभी डिसाइड हो रहा है बॉनफायर का। ठीक है, वेलकम बैक बेबी। रास्ता पूछ ले। रास्ते क्यों? अभी बॉनफायर का वो डिसाइड कर रहे हैं हम। हाँ करना है? हाँ अभी पूछ रहे हैं, वो करना ही नहीं करना। यकीन नहीं है मुझे। क्यों नहीं है? क्योंकि मुझे जिंदगी पे यकीन नहीं है। मैं अपनी जिंदगी से आवाज़ार हूँ। मैं बार बार बता रही हूँ। बहन आप ऐसी बातें मत करें, अभी मेरा दिन जवानी के आए हुए हैं। मेरा एक्चुअल प्लान था जैसे आगे पहाड़ी से कूद के मरना, जो मैं कर नहीं सकी, इतनी हिम्मत नहीं मिल सकी मुझे। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। हम आपकी हेल्प कर देते हैं। आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है ना। बिल्कुल। लाइटिंग हो रही है, बताइए कैसे। अभी यहाँ पे बैठे हुए हैं, देखते हैं भाई क्या ऑर्डर करते हैं। ये हमने ऑर्डर किया है, ठीक है। चपली कबाब है, साथ में बिरयानी है और अभी ये सब टेस्ट करके हमें रिव्यू देंगे। सो खाएं। पुलाव है लेकिन हाँ दिखने में पुलाव है, पुलाव है। दिखने में तो पुलाव लग रहा है, बोला बिरयानी है। अब खा के पता चलेगा। नेम तो इसका ये है कराची बिरयानी। चलो ट्राई करो ना, ट्राई करो। आप बताओ ट्राई करके। मुझे बहुत भूख लगी है, इसलिए मैं ट्राई करूँगी। और मैं लिख के दे रहा हूँ अच्छी बिरयानी। ध्यान से गर्म है। जो भी है पर बहुत अच्छा ऐसा कि मिलेगा भलो ना लिख के दे रहा हूँ, मतलब कह रहा हूँ, देख के बता रहा हूँ। गाइस हमारे पास बहुत बड़े शेफ बैठे हैं। इनका अपना रेस्टोरेंट है। सिटी रेस्टोरेंट हाँ इनका अपना रेस्टोरेंट है और इनको पता है हर फ्लेवर का। ये एक बाइट लेते ही समझ जाते हैं कि इस डिश में क्या क्या है। नहीं है बाइट लेने की जरूरत देख के क्लैपिंग फॉर उज़ैर। गाइस हमें इधर भी मज़ा नहीं आया। अभी हम लोग जा रहे हैं बॉनफायर की तरफ, जो उन्होंने किया हुआ है। किया भी है या नहीं, चलते हैं देखते हैं क्या होता है। गाइस वो उधर उन्होंने वो किया हुआ है सेटअप सारा। चलो चलते हैं, देखते हैं क्या सीन है, मज़ा आते है कि नहीं। अंधेरा हुआ है, हमारे घर वाले आ रहे हैं। उफ अल्लाह, थक गए यार बहुत ज़्यादा, सारा दिन ट्रैवल कर करके प्लेसेस पे जा के। तो गाइस ये है सेटअप, ठीक है। और ये बैठे हुए इधर, इन्होंने गिटार बजाना है, ठीक है। इस सामने बैठे हुए हैं। अभी ऐसे ही हमारी फैमिली आ रही है। तो ठंडा, ऊपर ठंड बहुत है यार। कौन किसका फैन गाइस है? हमें यहाँ खोए हुए लोग मिल गए। हाँ आप गुम हो खो गए गए थे। थे। हम कल मार्केट में आपको ढूंढ रहे थे। सिंगर्स इतना गा रहे थे। मैं देख रहा था बालकनी से कि कोई शायद नजर आ आप जाए, पर आप नजर नहीं आए। सुन रहे हैं? यार हमारे साथ तो सही बुरी है, लेकिन हम जो जगह देख के आए ना वो नाम क्या है? ले दा मेडोज। लीडा मेडोज। गाइस हमारे नसीब में ऐसी जगह नहीं होती। आप भी जाओ, आपके साथ भी फिर ऐसे ही सीन होने। रिस्क लो आप भी।
इनके साथ बहुत बड़ा सीन हो गया। गाइस इनको इनके रूम वालों ने निकाल दिया है क्योंकि ये रूम में ऐसी हरकतें कर रहे थे जो नाकाबिले बर्दाश्त थी। वो क्या कह रहे भाई? मुझे तो ऐसा लग रहा है। क्या कहा क्या कहा कुछ भी नहीं। आपने सुना मेरा बहुत अच्छा दोस्त है जिसने मैं निकाला है। मतलब पूरी रात ये गा रहे थे, उनके गेस्ट डिस्टर्ब हो रहे थे, हाँ तो कौन रहने देता है ऐसे बंदों को। 4 बंदों के लिए पूरा होटल तो